और ये एफजेड गाड़ी है जिसकी चैन की आवाज़ बहुत ज़्यादा आ रही थी। भैया कह रहे थे भैया चैन की आवाज़ आ रही है काफ़ी ज़्यादा। अब देखते हैं। ये देखो चैन की आवाज़, दरअसल कट कट जो नॉइज़ होती है वो आती कहाँ से है। इसमें कहीं पे एक इसका रिंग कटा हुआ है चैन का। अभी देखो दिखाता हूँ मैं आपको। वहीं से ये कट कट करके कंटिन्यू आवाज़ कर रही थी। ये देखिए आवाज़ आई आपको। ये देखिए ये वाला जो इसकी गोली है ये बिल्कुल कट चुकी है। इस वजह से कट कट करके आवाज़ कर रही है लगातार। बाइक का चैन स्पॉकेट पूरा ठीक हो गया है, ठीक है मतलब। ये देखो पीछे का भी, ये देखो पूरा दिखने में पूरा ठीक है, लेकिन फिर भी आवाज़ कर रही थी। अब इसका चैन स्पॉकेट बदलना पड़ेगा तब ये ठीक होगी।